आई है। और 10 आवर में तो मतलब क्रूज कंट्रोल है, तो उसको तो कोई दिक्कत नहीं है। वो तो बाइक अपना आप वो कर रही होगी। यार ब्रेकर भाई, इतने बड़े बड़े ब्रेकर है, पूरी ही गाड़ी डाउन करनी पड़ती है। इसको क्या हो गया, इको स्पोर्ट वाले को, भाई रेस के मूड में है। आर वाले 6R वाला, एक ट्रिपल RS वाले भी भाई नहीं पता कहाँ गए। बाकी ये जो सैम भाई हैं, ये मेरे साथ भी जा रहे हैं वापस। हम पहुंच गए हैं अक्षरधाम।